यह एक बेहद खास और अनोखा रेस्क्यू एयरक्राफ्ट है, जिसे खास तौर पर उन विमानों को बचाने के लिए डिजाइन किया गया है जो हवा में किसी तकनीकी खराबी या संकट में फंस जाते हैं। जैसे ही कोई प्लेन मुसीबत में होता है, यह रेस्क्यू प्लेन बिल्कुल उसी रफ्तार से उसके नीचे उड़ता है और उसके ऊपर बना विशेष प्लेटफॉर्म उस संकटग्रस्त प्लेन को धीरे धीरे अपनी सतह पर उतारने देता है। एक बार लैंडिंग हो जाने के बाद इसमें लगी एडवांस्ड ग्रिपिंग मशीनें उस प्लेन को मजबूती से पकड़ लेती हैं ताकि वह हिल न सके। इसके अंदर एक गुप्त रास्ता भी होता है जिसे जरूरत पड़ने पर पैसेंजर को सुरक्षित बाहर निकाला जा सकता है। जब स्थिति नियंत्रण में आ जाती है तो ये मशीनें धीरे से उस प्लेन को छोड़ देती हैं और वह विमान फिर से अलग होकर उड़ान के लिए स्वतंत्र हो जाता है।